नमस्ते दोस्तों, फार्मासिस्ट लखन जी चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं एक बहुत ही अच्छी टैबलेट जो कि एंटी एलर्जिक होती है, मोन्टास एल। दोस्तों, ये मोन्टाल्यूकास सोडियम और लिवोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट का कॉम्बिनेशन होती है और इंटास फार्मास्यूटिकल द्वारा मैन्युफैक्चर्ड है। ये देखिए दोस्तों, ये 178 की आती है और ये मोन्टास एल के नाम से होती है। इसके अंदर मोन्टाल्यूकास 10 mg होता है और लिवोसिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg होता है। लेवोसिट्रिजिन एंटीहिस्टामिन या एंटी एलर्जिक नामक दवाओं के एक वर्ग से संबंधित है। यह विभिन्न एलर्जी के कारण छींकने, नाक बहने, त्वचा की एलर्जी का इलाज करता है। एलर्जी विदेशी तत्वों के प्रति प्रतिरक्षा प्रणाली की प्रतिक्रिया होती है जो आमतौर पर आपके शरीर के लिए हानिकारक नहीं होती है। ये जो विदेशी तत्व होते हैं इन्हें एलर्जन के रूप में जाना जाता है। एलर्जी की स्थिति अलग अलग व्यक्तियों में अलग अलग होती है। कुछ लोगों को कुछ खाद्य पदार्थों और मौसमी एलर्जी जैसे फीवर, परागकण, धूल, मिर्ची, मसाले या पालतू जानवरों की रूसी से एलर्जी हो सकती है। एलर्जी के मुख्य लक्षणों में से एक खांसी है। यह गले में एक प्रतिवर्ती क्रिया के रूप में कार्य करती है। जब श्वसन तंत्र में फॉरेन पार्टिकल प्रवेश होता है, समझ जाना चाहिए कि हमें इन्फेक्शन हुआ है। ये इन्फेक्शन अगर बहुत ज़्यादा होता है तो हमें टेबलेट लेना पड़ती है। अब हम देखते हैं कि मोन्टास एल टेबलेट कैसे काम करती है। मोन्टाल्यूकास ल्यूकोट्रीन नामक कुछ प्राकृतिक पदार्थों को अवरुद्ध करता है जो एलर्जी का कारण बन सकते हैं। यह सूजन को कम करने का कार्य करता है, वायु मार्गों को आराम देता है, सांस लेने को आसान बनाने में मदद करता है और लिवोसिट्रिजिन एक प्राकृतिक पदार्थ हिस्टामिन को रोकता है जो एलर्जी प्रतिक्रियाओं के दौरान शरीर द्वारा उत्पादित होता है, जैसे आंखों से पानी आना, इचिंग होना, गले में खराश होना। मोन्टास एल टेबलेट के उपयोग, संयोजक, खुराक और दुष्प्रभावों और सीमाओं से संबंधित विस्तृत जानकारी अब हम देखेंगे। दोस्तों, मोन्टास एल टेबलेट का प्रयोग निम्नलिखित बीमारियों में किया जाता है और एलर्जी की स्थिति के लक्षण, दमा, धूल या पालतू जानवरों से एलर्जी होने पर इसका उपयोग किया जाता है। मौसमी एलर्जी, राइनाइटिस, नाक की श्लेष्म झिल्ली में सूजन, बारहमासी एलर्जिक राइनाइटिस, लाल खुजली वाले घाव, हे फीवर, त्वचा में सूजन, कान के चारों ओर एलर्जी। मोन्टास एल टैबलेट का उपयोग इनके अलावा भी बहुत सारी बीमारियों में किया जाता है। दोस्तों, अब हम इनके साइड इफ़ेक्ट देखते हैं। शुष्क मुंह हो जाना, आपका मुंह शुष्क और असहज महसूस हो सकता है। सिर दर्द, आपको सिर में दर्द हो सकता है, बेचैनी हो सकती है, हाइपर एसिडिटी हो सकती है, ऊपरी श्वसन पथ का संक्रमण हो सकता है, आपको नाक बहना, गले में खराश, खांसी होना जैसे लक्षण हो सकते हैं। ऊपरी श्वसन पथ के संक्रमण के लिए आराम करें, खूब सारे तरल पदार्थ पिएं, गार्गल कर लें और जमाव से राहत के लिए सेलाइन नेज़ल स्प्रे का उपयोग करें। नोज़ के अंदर बुखार कम करने के लिए खूब सारे तरल पदार्थ पिएं, आराम करें। आराम के लिए अपने माथे, सिर दर्द से बचाव के लिए अपने माथे पर एक ठंडा कपड़ा लगाएं। अब हम दोस्तों देखते हैं इस मेडिसिन का ड्रग इंटरेक्शन दूसरी मेडिसिन के ऊपर कैसा होता है। यह दवा अन्य एंटी एलर्जिक दवाओं, दर्द निवारक दवाओं जैसे इबुप्रोफेन, नेप्रोक्सेन, डाइक्लोफेनॉक, रक्त को पतला करने वाली दवाइयाँ जैसे एस्प्रिन, हृदय की दवाइयाँ एमियोडेरोन के साथ परस्पर क्रिया कर सकती है। एंटी फंगल दवाइयाँ जैसे फ्लूकोनेजोल, माइक्रोनेजोल, सेडेटिव दवाइयाँ, स्लीप मेडिकेशन जैसे डाइज़ेपम और ज़ोलपीडिम। इसके अलावा एंटी डिप्रेशन, फ्लोक्सिटीन, सर्ट्रेलाइन, एंटी फंगल मेडिकेशन, कीटोकोनेजोल, मिकोनेजोल, एंटी सीजर्स मेडिसिन, कार्बामेजेपिन और फिनाइल्टोइन और वेलप्रोइक एसिड, इन दवाइयों के साथ मोन्टास एल ड्रग इंटरेक्शन कर सकती है। इसके अलावा दोस्तों HIV प्रोटीएस इनिबिटर, रिटोनेवियर, सिक्विनोवियर, इस तरह से। अब दोस्तों हम FAQ पर आते हैं
क्या मोंटासेल का उपयोग तीव्र अस्थमा के दौरे के लिए किया जा सकता है? मतलब अगर आपको तीव्र अस्थमा है तो अगर उसका दौरा आ रहा है तो क्या इसका उपयोग कर सकते हैं? तो मोंटासेल तीव्र अस्थमा दौरे के उपचार के लिए नहीं है दोस्तों। तीव्र अस्थमा दौरे के लिए आपको अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई एक अलग प्रकार की दवा या बचाव इन्हेलर की आवश्यकता हो सकती है। क्या मोंटासेल बच्चों के लिए उपयुक्त है? मोंटासेल बच्चों को दी जा सकती है क्योंकि खुराक उनकी उम्र और वजन के आधार पर समायोजित होती है। उचित खुराक और मार्गदर्शन के लिए बाल रोग विशेषज्ञ से परामर्श लेना अत्यंत आवश्यक है। तीसरा प्रश्न दोस्तों, ये अक्सर पूछा जाता है, अगर मुझे मोंटासेल की एक खुराक याद आती है तो मुझे क्या करना चाहिए? यदि आपको कोई खुराक याद आती है तो याद आते ही इसे लें। छूटी हुई खुराक की भरपाई के लिए दोहरी खुराक ना लें, मतलब डबल से खुराक आपको नहीं लेना है। क्या मैं मोंटासेल लेते समय गाड़ी चला सकता हूँ, मशीनरी चला सकता हूँ, हैवी वर्क कर सकता हूँ? तो मोंटासेल कुछ व्यक्तियों में चक्कर आना और घबराहट होना, चक्कर आना, बेहोशी आना इत्यादि सिम्टम इसके होते हैं। तो इस तरह की मशीनरी का हेवी मशीनरी ना चलाएं और ड्राइविंग करते समय अगर इसके दुष्प्रभाव सामने आते तो आप ड्राइविंग ना करें। तो सलाह दी जाती है कि जब तक आप यह नहीं जान लें कि ये दवा आपको कैसे प्रभावित करती है और कितना प्रभावित करती है, तब तक इनमें से आप कोई भी चीज़ ना करें। अब हम देखते हैं मोंटासेल के सामान्य दुष्प्रभाव क्या है। मोंटासेल के सामान्य दुष्प्रभाव सिर दर्द, चक्कर आना, थकान, सूक्ष्म मुंह, मतली शामिल है। यदि ऐसे दुष्प्रभाव बने रहते हैं या बिगड़ जाते हैं तो अपने डॉक्टर से परामर्श लें। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्या मोंटासेल पैरासीटामोल के साथ ली जा सकती है? तो यस दोस्तों, कोई भी ड्रग इंटरेक्शन पैरासीटामोल के साथ नहीं है, मोंटासेल पैरासीटामोल के साथ ली जा सकती है। तो नमस्ते दोस्तों, उम्मीद है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।